हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो अभी लेट रखा हूँ मैं अपने कमरे में। आज मैं आपको दूंगा अपने कमरे का पूरा टूर। देखो अभी देता हूँ, ये मेरा कमरा है आज। और इसके बगल में यहाँ से निकलते तो मेरा हॉल है। तो ये हॉल है, गेस्ट रूम ऐसा बना रखा है हमने। यहाँ पे ये शिव जी हैं अपने। पहले तो मतलब अभी भी निकलते नहीं, यहाँ से सर में से पानी निकलता था पहले, तो निकलता अभी भी है, पर चलाते से बहुत कम है। मेरे रूम में ये स्पीकर रख रखा है, ये रहा। इसमें भी लाइट जलती है, सोनी कंपनी का ये। और ये मेरी बुक वगैरह की अलमारी है। ये लैपटॉप रखा है, ये बुक रखी है बस। और ये टीवी लगा रखा है एक। अब इसे देखते नहीं। और मैं मिलता हूँ आपको थोड़ी देर बाद नहा धो के। फिर आज तो संडे, आज देखते हैं क्या करना है। तो गाइस नहा धो के ऑल सेट। अभी मिलते एक बार, मैं थोड़े बाल भालूँ, फिर चलते कहीं। तो गाइस हो चुका हूँ बाल के रेडी। तो अभी चलते हैं बुलेट का साइलेंसर चेंज कराने। ये बुलेट का साइलेंसर निकाल लेता हूँ मैं। ये रहा बुलेट का साइलेंसर। अभी जाते इसे चेंज कराने, मतलब दूसरे वाला लगवाएंगे। तो नया लेके आए हैं ना ये वाला, तो वाला लगवाते हैं। वहाँ मिलते हैं आपको लगाते वक्त। तो गाइस ये है साइलेंसर जो लगवाना चाह रहे हैं, और जो अभी लगा हुआ ये है, ये वाला लगवाएंगे अब इसमें। तो गाइस अभी आवाज़ इसकी ऐसी है, ऐसी आवाज़ है इसकी। अभी फिर आज तक साइलेंसर चेंज कराएंगे, उसकी सुनाऊंगा। तो गाइस हमने इसका पहले भी साइलेंसर चेंज करा था, वो था लॉन्ग बॉटम, पर उसकी आवाज़ इतनी खास नहीं थी जो आवाज़ इसकी है। यह शॉर्ट पंजाब, मेरे हिसाब से इसका नाम शॉर्ट पंजाब ही है। फिर हमने उसे चेंज कर दिया था। अभी इसे लगा के देखेंगे इसकी आवाज़ कैसी है। तो गाइस इसे बदलने में कुछ नहीं है, ये एक नट खोलो और यहाँ पे नीचे ये नट है ना, इसे ढीला करो और ऐसे यहाँ से बाहर आ जाता है। फिर ये पूरा बदल जाएगा। और अगर किसी को बैंड पाइप चेंज कराना हो तो ये पूरा बदलवाना पड़ता है। तो इसे तो खुद भी चेंज कर सकते हैं, पर क्यों करना, जब करा सकते हैं। तो ये नट खुला, इस नट को ढीला करें, बाहर आ जाएगा। फिर इसमें ये नट यहाँ पे लगेंगे, और ये इसके अंदर ये लग रखा है ना, इसे शायद से कुछ कहते हैं, पता नहीं क्या कहते हैं इसे। फिर ये इसके अंदर घुस जाएगा। ये पुराना साइलेंसर नहीं है, इसकी आवाज़ सुनो, ऐसी आवाज़ हो गई इसकी। अब आवाज़ तो एक नंबर हो गई है। इसकी आवाज़ अब सुन सकते हो आप, बढ़िया हो चुकी है। कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। तो गाइस हमारे पार्क में ये फूल अच्छा हो रखा है, ये वाला। यहाँ पे भी था ये, यहाँ पे ऐसे आ रखे थे, इस वाले में आते हैं, पर अब नहीं आ रखे, हट गए। जब आएंगे जब दिखाऊंगा। तो गाइस अभी मैं पापा को छोड़ के अभी जा रहे घर पर। बहुत जाम भाई, बहुत जाम, एक्सट्रीम लेवल का जाम था। पूरा संगम बिहार में जाम में ही जाम, जाम में ही जाम। खैर मैं तो अंदर वाली गलियों से निकल के आ गया, ये सही थी। चलो मिलता घर जा, कुछ खाऊंगा, भूख लग रही है अब। तो गाइस बुलेट का साइलेंसर डलवाने के बाद मैं गया था एक काम से, तो अभी वहीं से आ रहा हूँ। क्या नाम है, बोर हो गया आज का दिन, मतलब थोड़ा बोरिंग टाइप जाता है संडे का दिन, क्योंकि वैसे स्कूल में जाते यार दोस्तों से मिलो तो मौज ही मौज होती है भाई। आज का दिन गया थोड़ा बोरिंग सा, पर ख़त्म हुआ। कल जाएंगे अपना स्कूल में। अब मेरे पेपर जैसे ख़त्म हो गए थे, उसके बाद देखेंगे कल क्या होएगा, पढ़ाई होती है नहीं होती। यार दोस्त किससे तो मिलेंगे ही। चलो इस व्लॉग को करते ही एंड। देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं अब नेक्स्ट व्लॉग में।